कफ सिरप, बेनाड्रिल और गल्फाड्रिल के बारे में दोस्तों आज मैं बता रहा हूँ आपको। ये कफ फार्मूला है, यानी कफ सिरप जो 150 ml का है, यानी 150 ml का कफ सिरप जो यह खांसी, सर्दी और गले में खराश हो तो उसमें इसका यूज कीजिए, प्रयोग कीजिए सुबह शाम 2-2 चम्मच, तो यह अच्छा काम करता है। इस दोनों दवाई का कंपोजिशन इस प्रकार है: डाइफेनहाइड्रामिन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड मेंथॉल, जो यह एक सिरप बन गया है जिसका नाम है गल्फाड्रिल और बेनाड्रिल। किसी भी तरह का कफ बना हो तो उसको यह शीघ्र निकाल देता है गले से, चाहे वह सूखा खांसी हो, कफ हो, उसको निकालता है बेनाड्रिल, जो यह हिंदुस्तान के सभी मेडिकल स्टोर में उपलब्ध है, जिसका दाम अभी 150 ml का दाम 108 रुपया पड़ रहा है। बहुत अच्छा दवाई है यह। इसमें एक साइड इफेक्ट नहीं है। कम उम्र के बच्चों में इसका प्रयोग नहीं कीजिए, इसलिए कि इसके अंदर अल्कोहल और हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ है। छोटे बच्चे में हानि हो सकती है, जिससे 3 साल 4 साल के बच्चों में इसका प्रयोग नहीं किया जाए। उससे ऊपर जैसे 8 साल 9 साल 10 साल से ऊपर में इसका प्रयोग कर सकते हैं सुबह शाम डॉक्टर की सलाह अनुसार 1 चम्मच सुबह शाम, और अधिक उम्र हो 14-15 साल से ऊपर तो 2 चम्मच सुबह शाम इसका प्रयोग कर सकते हैं। एक बात और याद रखें, इस बेनाड्रिल और गल्फाड्रिल का प्रयोग करने से, इसको पीने से पेशेंट को नशा आ सकता है, नशा आता है और शरीर नॉर्मल कर देता है। लगता है कि शरीर का शक्तिहीन हो गया, तो उससे घबराना नहीं है, इसलिए कि इसमें अल्कोहल है और हाइड्रोक्लोराइड है मिला हुआ, इसलिए शरीर को कुछ देर के लिए नॉर्मल बना देता है। इस दोनों दवाई में स्वाद में अंतर है। सबसे अच्छा स्वाद है पीने में बेनाड्रिल का, और गल्फाड्रिल का स्वाद कुछ कम है, जो सही पीने में स्वादिष्ट नहीं बुझाता है, जो लोग नहीं पी पाता है। तो याद रखें, बेनाड्रिल का यूज अधिक करें, इसलिए अच्छा लगता है पीने में। आज बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच।